सड़क के किनारे पे कभी किसी बच्चे की रोने की आवाज आए तो उस आवाज को फॉलो करते हुए कभी भी ये देखने के लिए नहीं जाना चाहिए कि कौन सा बच्चा तकलीफ में है। सबसे पहले अपनी जान बचा के वहां से भागो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको ये क्लिप देखने के बाद में समझ जाएगा। जब ये बंदा किसी सुनसान सड़क से गुजर रहा होता है उस वक्त उसे किसी बच्चे की रोने की आवाज आती है और वो उस आवाज को फॉलो करते हुए इस बच्चे तक पहुंचता है। ये उससे बहुत पूछता है लेकिन फिर भी वो कोई जवाब नहीं देता। लेकिन जब ये उसे हाथ लगाता है तो बच्चा जिस वक्त पलट के देखता है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। वैसे आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में मुझे जरूर बताइए। क्या ये वीडियो कोई एडिटेड है या फिर किसी मूवी का सीन या फिर कोई रियलिटी, ये आप तक